बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। आज राज्य में कुआपथर वर्षा सहित बहिब पवन वज्रपातर विपद नहीं सतर्क सूचना। ढेंकानाल कटक और जाजपुर में प्रबल वर्षा होवर संभावना। ऑरेंज वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। तेज जाना संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछंती पूर्व सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे राज्य में कोहला पाग जारी रहिथा बेले आज केन्दुझर जाजपुर अनुगोल ढेंकानाल कटक जगतसिंहपुर नयगढ़ खोर्धा और पुरी आदि जिले में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हेब। एसबु जिले में झड़ बात्या नहीं सतर्क सूचना। पवन बेग 40 रु 50 किलोमीटर रहिब। किछि स्थान में कुआपथर वर्षा अंपटे ढेंकानाल कटक और जाजपुर जिले में प्रबल वर्षा हेबार संभव रही। एणु एसबु जिला ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। सेहिपरि बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा गंजाम गजपति मयूरभंज सुंदरगढ़ देवगढ़ बौद्ध कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी और रायगढ़ आदि अंचल में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हेब। पवन मध्य बहिब। किछि स्थान में वज्रपातर विपद रही। घर बाहर को मना। तेबे अवशिष्ट ओडिशा रे पाग कोहला रहिब। आकाश मेघाच्छन्न रहिब। तेबे आसंता 20 तारिख पर्यंत राज्य में एभली पाग जारी रहिब। तेबे आसंता काली वर्षार विस्तृति बढ़िब। एबे राज्यर सर्वोच्च तापमात्रा रे ह्रास देखा जाउछे। तेबे राज्यर दिनर तापमात्रा एवं 34 डिग्री भितर रहुवा बेले आसंता 4 रु 5 दिन पर्यंत एभली तापमात्रा जारी रहिब। तेबे भयंकर वज्रपात सह कुआपथर माड़ ढेंकानाल कटक और जाजपुर में प्रबल वर्षा होवर संभावना। ऑरेंज वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। घर बाहर मना। सतर्क सूचना। सतर्क रुहंतु एवं सुरक्षित रुहंतु।